अगर तुम इस प्लेनेट पर किसी एनिमल से मिल पाते तो वो कौन सा एनिमल एक होता? चीता, पर वो अफ्रीका में है। हाँ, ये तो सच बात है। हम अफ्रीका में नहीं है, मतलब अब तक। अफ्रीका! वाओ! भागो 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 भागो! वो चीता नहीं है। चीता कहाँ है? वो देखो। हाय चीता, उसे हाथ लगा सकता हूँ? मुझे एक जगह पता है, क्या तुम जाना चाहोगे? ये! ओह, ये अजीब है। चीता कहाँ है? चीतास, चीतास! ओह माय गॉश! जरा यहाँ आकर बैठो, ये कुछ नहीं करेगा, तुम इसे छू सकते हो। मुझे चीतास पसंद है। गुदगुदी हो रही है।